ऑप्शन नंबर बी थियोफेट्स, ऑप्शन नंबर सी माइकली, ऑप्शन नंबर डी इन ग्यू। तो आपका दोस्तों इसमें सही होगा, ये आंसर आपका सही है, ये अलग करेक्ट आंसर है आपको दोस्तों। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं दोस्तों। दूसरा प्रश्न है ट्रेडमिल टेस्ट कौन सी चिकित्सा से संबंधित है। तो आपको दोस्तों ए ऑप्शन है हृदय, बी ऑप्शन है फेफड़ा, सी ऑप्शन है गुर्दा और डी ऑप्शन है पैर। तो आपको दोस्तों इसमें बी वाला सॉरी दोस्तों, यहाँ पे जहाँ पे सी होना चाहिए यहाँ पे मैंने कर दिया है, यहाँ पे आपका गुर्दा दोस्तों सही होगा, गुर्दा आपका सही एक करेक्ट आंसर है दोस्तों। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। होमो सैपियंस किसका वैज्ञानिक नाम है। तो आपके पास ऑप्शन है नंबर 1 बाघ, ऑप्शन नंबर बी मेढक, ऑप्शन नंबर सी मनुष्य, ऑप्शन नंबर डी गुलाब। तो आपको दोस्तों इसमें सही होगा मनुष्य, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है दोस्तों। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न तरफ चलते हैं। सपनों का अध्ययन कहलाता है, सपनों का अध्ययन कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए एथोलॉजी, ऑप्शन नंबर बी फेनोलॉजी, ऑप्शन नंबर सी आनेरोलॉजी, ऑप्शन नंबर डी कोमाटोलॉजी। तो आपको दोस्तों इसमें सही होगा ए वाला आंसर, आपका दोस्तों सी वाला आंसर सही होगा आनेरोलॉजी, आपका सी वाला आंसर करेक्ट है दोस्तों। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। पांचवा प्रश्न है केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है। तो दोस्तों ए लखनऊ, बी गुड़गांव, सी खड़ग वसाला और डी मुंबई। तो आपको दोस्तों इसमें सही होगा ये वाला आंसर करेक्ट है, ये आंसर। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। फलों का अध्ययन कहलाता है, फलों का अध्ययन कहलाता है पोमोलॉजी, मायोलॉजी, सी वाला कार्डियोलॉजी, डी वाला हिस्टोलॉजी। तो आपका दोस्तों ये वाला आंसर करेक्ट है आपका। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। मानव विकास का अध्ययन क्या कहलाता है। आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए ओरेंथोलॉजी, ऑप्शन नंबर बी एंथ्रोपोलॉजी, ऑप्शन नंबर सी एस्ट्रोनॉमी, ऑप्शन नंबर डी गायनोकोलॉजी। और इसमें सही होगा दोस्तों आपका बी वाला आंसर करेक्ट है दोस्तों, एंथ्रोपोलॉजी। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। आठवां प्रश्न है एस्ट्रोलॉजी किसका अध्ययन है। तो दोस्तों आप सबके पास ऑप्शन है कोशिकीय संरचना, बी वाला आँख, सी वाला नाक, डी वाला अस्थियाँ। तो आपको दोस्तों इसमें अस्थियाँ डी वाला करेक्ट आंसर है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है। तो आपके पास दोस्तों ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए लखनऊ, ऑप्शन नंबर बी गुड़गांव, ऑप्शन नंबर सी खड़गवासला, ऑप्शन नंबर डी मुंबई। तो दोस्तों इसमें आपका करेक्ट आंसर है, तो आपका दोस्तों इसमें सही है लखनऊ, ये आंसर करेक्ट है। ये दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है। ऑप्शन नंबर ए शिमला, ऑप्शन नंबर बी गुड़गांव, ऑप्शन नंबर सी कटक, ऑप्शन नंबर डी मुंबई। तो आपको दोस्तों इसमें शिमला ये आंसर करेक्ट है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। कीटों का अध्ययन कहलाता है, कीटों का अध्ययन कहलाता है एक्थोलॉजी, बी वाला डेट्रोलॉजी, सी वाला एंटोमोलॉजी, डी वाला सारोलॉजी। तो आपको दोस्तों इसमें सही होगा सी वाला आंसर करेक्ट है, एंटोमोलॉजी, सी वाला आंसर करेक्ट। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हाइड्रोजन बम किस
क्रिया पर आधारित है? ऑप्शन नंबर ए नाभिकीय विखंडन, ऑप्शन नंबर बी नाभिकीय संलयन, ऑप्शन नंबर सी उपपरिवर्तन, ऑप्शन नंबर डी संवेग संरक्षण। तो आपको दोस्तों इसमें करेक्ट होगा आपका बी वाला आंसर करेक्ट है दोस्तों। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। परमाणु बम किस अपक्रिया पर आधारित है? ऑप्शन नंबर ए नाभिकीय संलयन, ऑप्शन बी संचरण, ऑप्शन नंबर सी संवहन, ऑप्शन नंबर डी नाभिकीय विखंडन। तो आपका दोस्तों इसमें डी वाला आंसर करेक्ट है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। रडार के आविष्कार कौन है? ऑप्शन नंबर ए फैराडे, ऑप्शन नंबर बी लैड स्टीनर, ऑप्शन नंबर सी अल्बर्ट टेलर, ऑप्शन नंबर डी मार्कोनी। तो आपको इसमें दोस्तों करेक्ट आंसर है अल्बर्ट टेलर, सी आंसर करेक्ट है। ये दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। न्यूट्रॉनों की खोज किसने की थी? अब ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए रदरफोर्ड, ऑप्शन नंबर बी पाउली, ऑप्शन नंबर सी रोजर वेगन, ऑप्शन नंबर डी चैडविक। तो आपका दोस्तों इसमें बी वाला आंसर करेक्ट है आपका। ये दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। आवर्त नियम की खोज। तो इसमें दोस्तों आपके पास ऑप्शन नंबर ए टोरिसोली, ऑप्शन नंबर बी आस्टीन, ऑप्शन नंबर सी जॉनसन, ऑप्शन नंबर डी मेंडलीफ। तो आपका दोस्तों इसमें करेक्ट होगा डी वाला आंसर आपका करेक्ट है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। दोस्तों मैं आप सबको ये कहना चाहता हूँ आप सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं कोई वीडियो डालूँ आप सबको तक पहुँच सके। मैं रेलवे सामान्य विज्ञान के ही प्रश्न लाता रहूँगा दोस्तों। अगले प्रश्न देखते हैं। प्रथम नाभिकीय एक्टर किसके निर्देशन में बनाया गया था? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए वाली, ऑप्शन नंबर बी एनरिको फार्मी, ऑप्शन नंबर सी मसेलो, ऑप्शन नंबर डी रोजर वेगन। तो आपको दोस्तों इसमें सही है एनरिको फार्मी, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। हाइड्रोजन बम कब बनाया गया? बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आप सबको ये याद रखना होगा हाइड्रोजन बम किसने बनाया था, कब बनाया गया दोस्तों हाइड्रोजन बम। तो आपको इसमें बताना है 1952 ईस्वी, डी आंसर करेक्ट है दोस्तों। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं दोस्तों। प्रोटीन किस प्रकार का कौन सा है? प्रोटीन किस प्रकार का कौन है? तो दोस्तों आपको ऑप्शन नंबर ए आवेशहीन, ऑप्शन नंबर ए घन आवेश युक्त, ऑप्शन नंबर डी, ऑप्शन नंबर सी ऋण आवेशित, ऑप्शन नंबर डी कोई नहीं। तो आपको दोस्तों इसमें लगाना होगा बी वाला आंसर घन आवेश युक्त, आपका बी वाला आंसर करेक्ट है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं। इलेक्ट्रॉन किस प्रकार का कण है? तो ऑप्शन नंबर ए घन आवेश युक्त, ऑप्शन नंबर बी ऋण आवेशित, ऑप्शन नंबर सी आवेशहीन, ऑप्शन नंबर डी कोई नहीं। तो आपको दोस्तों इसमें बी आंसर करेक्ट है ऋण आवेशित, आपको बी आंसर करेक्ट है दोस्तों। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं। न्यूट्रॉन किस प्रकार का कौन है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए घन आवेश युक्त, ऑप्शन नंबर बी ऋण आवेशित, ऑप्शन नंबर सी आवेशहीन, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो आपको दोस्तों सी वाला आंसर करेक्ट है आवेशहीन। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं। परमाणु बम का आविष्कार किसने किया? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए ऑटो हॉन, ऑप्शन नंबर बी माइकल फैराडे, ऑप्शन नंबर सी विलियम
साल्क, ऑप्शन डी गैलीलियो। तो आपको दोस्तों इसमें सही होगा ऑटो हान। आपको इसमें ये वाला आंसर करेक्ट है दोस्तों, ये वाला। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रथम परमाणु बम कब बनाया गया था? प्रथम परमाणु बम कब बनाया गया था? ऑप्शन नंबर ए 1945 में, ऑप्शन नंबर बी 1952 में, ऑप्शन नंबर सी 1954 में, ऑप्शन नंबर डी 1932 में। तो आपको दोस्तों इसमें करेक्ट होगा ए वाला 1945 में। आपका ऑप्शन नंबर ए सही है दोस्तों। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न को देखते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 24, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? ऑप्शन नंबर ए एडरसन, ऑप्शन नंबर बी रदरफोर्ड, ऑप्शन नंबर सी जे थॉमसन, ऑप्शन नंबर डी जेम्स चैडविक। तो दोस्तों इसमें आपका सही होगा। तो दोस्तों इसमें आपका सही होगा, आपका इसमें सही है सी वाला दोस्तों जे थॉमसन। सी वाला आंसर करेक्ट है आप। चलिए दोस्तों प्रोटॉन की खोज किसने की थी? इसमें ऑप्शन नंबर रदरफोर्ड, ऑप्शन नंबर गोल्डस्टीन, ऑप्शन नंबर सी डाल्टन, ऑप्शन डी मेडल। तो आपको दोस्तों इसमें बी वाला आंसर करेक्ट है दोस्तों आपका। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? ऑप्शन नंबर रदरफोर्ड, ऑप्शन नंबर बी जेम्स चैडविक, ऑप्शन नंबर सी गैलीलियो, ऑप्शन नंबर डी न्यूटन। तो आपको दोस्तों इसमें सही होगा, इसमें बी वाला आंसर सही है जेम्स चैडविक। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। पोलियो के टीके का खोज किसने किया था? ऑप्शन नंबर ए जॉन्स हैरिसन, ऑप्शन नंबर बी जॉन ए सल्क, ऑप्शन नंबर सी जे थॉमसन, ऑप्शन नंबर डी जेड जॉनसन। तो आपका दोस्तों इसमें बी वाला आंसर सही है जॉनी साल्क। बी वाला आंसर आपका करेक्ट है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। डायनामाइट के आविष्कारक कौन थे? ऑप्शन नंबर ए अल्फ्रेड नोबेल, ऑप्शन नंबर मेंडलीफ, ऑप्शन नंबर सी टोली सोली, ऑप्शन नंबर डी माइकल फैराडे। तो आपका दोस्तों इसमें आपका ये आंसर करेक्ट होगा अल्फ्रेड नोबेल। ये आंसर आपका करेक्ट है दोस्तों। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। दोस्तों मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, आप अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करें तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और वीडियो को लाइक कर दें, ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ आप तक नोटिफिकेशन पहुँच सके। दोस्तों देखें, पूजी टांग की खोज किसने की थी? ऑप्शन नंबर ए पवाली, ऑप्शन नंबर बी एडरसन, ऑप्शन नंबर सी जॉनसन, ऑप्शन नंबर डी रंजन। तो आपको दोस्तों इसमें बी वाला आंसर दोस्तों सही है एडरसन। ये दोस्तों अगले प्रश्न तरफ चलते हैं। लास्ट प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से किस वेधन क्षमता अधिक है? दोस्तों लास्ट प्रश्न है अल्फा किरण, ऑप्शन नंबर बी बीटा किरण, ऑप्शन नंबर सी गामा किरण, ऑप्शन नंबर डी न्यूट्रॉन। तो आपको इसमें दोस्तों गामा किरण सही होगा दोस्तों, सी वाला आंसर करेक्ट है। दोस्तों आप सब मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों अगले वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।